समंदर में मीठे पानी की तमाम नदियाँ गिरती हैं और अपने सर्वस्व का त्याग करते हुए वो समंदर का सब अपना लेती हैं। पर समंदर कभी किसी नदी के लिए अपना खारापन नहीं त्यागता। समंदर अपने गुरूर की 4 सीढ़ियाँ उतरकर कभी किसी नदी से मिलने नहीं चाहता। नदी ये सब ना प्रेम में आकर करती है, पर समंदर को लगता है ना कि दुनिया उसके लिए घट रही है। जब पुरुष स्त्री को मात्र एक वस्तु समझने लगता है, तब स्त्री मन में ना एक रोष उठता है, ठीक है, दुख भी होता है कि आखिर कमी कहाँ रह गई है। आदमी कहता है कि औरत को समझना बहुत मुश्किल है, पर असल बात यह है ना कि आदमी औरत को समझता ही नहीं है। मैं तुम्हारे साथ चली, मैं तुम्हारे साथ चली, कदम से कदम मिलाए और उड़ानों से तुम्हारी उड़ाने, पर तुम्हारे लिए मैं एक स्त्री ही रही। तुम भुला नहीं पाए मेरा ये अवगुण। मैंने तुम्हें अपनी कोख दी ताकि तुम्हारे बीज मेरे खून से सींचे जा सकें और मिल जाए उन्हें सारा ज़रूरी की खाद पानी, पर तुम्हारे लिए मैं एक स्त्री ही रही। मैंने तुम्हारे घर को मंदिर बनाने में अपने जीवन के कई वर्ष झोंक दिए। मैंने तुम्हारे घर को मंदिर बनाने में अपने जीवन के कई वर्ष झोंक दिए, लेकिन तुम्हें मेरी सादगी, मेरी कमज़ोरी लगने लगी। मैंने तुम्हारी जूठी थाली से खाना खाने को समझा प्रेम में मिलने वाला अपना अधिकार, और तुमको वो तुम्हारा सम्मान लगने लगा। मैं तुमको उठाती रही चांद की ऊंचाइयों तक और तुम मुझे गिराते रहे। तुम मुझे गिराते रहे गहरी गहराइयों तक, जहाँ से मैं उठ ना सकूँ, ना देख सकूँ आसमान का कोई ख्वाब, उसकी ऊंचाइयों का। तुम मेरे लिए मर्यादाएं बनाते रहे और अपनी तोड़ते गए। तुम मेरे लिए मर्यादाएं बनाते रहे और अपनी तोड़ते गए। मैं स्नेह में डूबी तुम पर अपना ममत्व लुटाती रही, अपना सर्वस्व लुटाती रही, पर तुम्हारे लिए मैं एक स्त्री ही रही। जैसे तुच्छता की कोई निशानी, जैसे उपभोग मात्र की कोई वस्तु। मेरे अधिकार तुम्हें समय के साथ बगावत लगने लगे और तुम बताते रहे मुझे फर्क हमारे बीच का, कि तुम पूजने योग्य हो और मैं भोगने योग्य। तुम्हारा औधा ऊपर है और मैं तुमसे बहुत नीचे। कभी तुम्हारी चप्पल और कभी तुम्हारे थप्पड़ मेरी जगह बताते रहे तुम्हारे जीवन में मुझे, और मैं मूढ़ बुद्धि न्याय की आस भी बस तुम ही से लगाती नहीं। कब कि अब आएंगे त्रेता से राम मेरे, और अब आएंगे द्वापर से कृष्ण मेरे। कलयुग में भी यही रट लगाती रही। अपने मन में उठने वाले सवालों के जवाब मैं दे नहीं पाई खुद को, कि इतने वर्षों के त्याग का परिणाम देखिए, कहीं लग रही है बोली, कहीं आग देखिए। खुद को ही छलने को तो पूत नहीं जने थे, नोच खाए कल हमको ही ऐसे तो कपूत नहीं गड़े थे। मैं जननी हूँ, तुम मुझ में ही पलते हो, और बड़े शर्म की बात है कि अपनी झूठी मर्दानगी से फिर मुझको ही छलते हो। जिस कोख में तुमको जन्म दिया, जिस कोख में तुमको जन्म दिया, उस कोख से तुमको जनने ना दें। सोचो क्या होगा संसार तुम्हारा, कि नस्ल हम भी तुम्हारी आगे बढ़ने ना दें। मैं कलयुग की पांचाली हूँ, मैं कलयुग की पांचाली हूँ। माधव को नहीं बुलाऊंगी, और जो मर्यादा लांघी दुशासन ने, तो उसके रक्त से स्वयं अपने केश सजाऊंगी। चूड़ी से चक्र बनाऊंगी, माधव को नहीं बुलाऊंगी, और मर्यादा तुमको याद रहे मैं फिर नहीं दोहराऊंगी। तो इससे पहले कि देर बहुत हो जाए, मन के जब द्वार बंद हो जाएं, बांझ हो जाए ममताएं हमारी, नव वधुओं के मन विधवा हो जाएं, कुपित हो जाए 9 देवियां, कुपित हो जाए 9 देवियां, सर्वत्र आक्रोश छा जाए। कुदरत का तुम नियम ये समझो, नहीं ज्यादा हमको बराबर तो समझो, नहीं ज्यादा हमको बराबर तो समझो। हमें आज के समय में आदमियों की ऐसी नस्ल बोने की जरूरत है जिन्हें इस बात का ख्याल रहे कि वो औरतों के मालिक नहीं है। हम साथी हैं, मालिक नहीं हो तुम।